نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. حفاظت ایمان کے ذرائع پر بات چل رہی ہے کہ ایمان کی حفاظت کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے وہ نیک صحبت ہے. حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے کچھ اقوال عرض کیے جا رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ میں کہا کرتا ہوں کہ محض لکھنے پڑھنے سے کیا ہوتا ہے, محض لکھنے پڑھنے سے کیا ہوتا ہے جب تک کسی کی جوتیاں سیدھی نہیں کیں. یعنی ایک آدمی دنیاوی تعلیم حاصل کر لے, دینی تعلیم حاصل کر لے, لیکن اگر اس کے اخلاق اچھے نہیں ہیں تو اس لکھنے پڑھنے کا اسے فائدہ نہیں ہوا. ہاں اگر آدمی بہت زیادہ پڑھا لکھا تو نہیں ہے لیکن اس کے اخلاق اچھے ہیں تو ایسا آدمی اللہ کی نظر میں بھی معزز ہے, مکرم ہے کہ جو اچھے اخلاق والا ہے, اچھی عادات والا ہے, جو اللہ کی مخلوق کے حق میں خیر کا ذریعہ ہے, اپنے شر سے لوگوں کو بچاتا ہے, تو یہ بندہ اللہ کو زیادہ پسند ہے. تو اس لیے حضرت فرماتے ہیں کہ میں کہا کرتا ہوں کہ محض لکھنے پڑھنے سے کیا ہوتا ہے جب تک کسی کی جوتیاں سیدھی نہیں کی. یعنی جوتیاں سیدھی کرنے سے مراد یہی ہے کہ اپنے اندر عاجزی پیدا نہیں کی, تواضع پیدا نہیں کی. اب جوتیاں سیدھی کرنا کیا ہے, بہت معمولی درجے کا کام ہے اور اس معمولی درجے کے کام کو کرنے میں انسان کو ہار آتی ہے. انسان کہتا جی میں جوتیاں سیدھی کیوں کروں, یعنی اسے ایک آر بھی آتی ہے نا. تو یہ آر کس وجہ سے آتی ہے, ایک انا کی وجہ سے آتی ہے. تو اللہ والے کے قدموں میں جب آدمی جاتا ہے, ان کی صحبت میں جب جاتا ہے, تو وہاں جا کر سب سے بڑا فائدہ جو ہوتا ہے یہ انا اندر کی فنا ہو جاتی ہے, یہ اندر کی میں جو ہے یہ نکل جاتی ہے. پھر وہی کام کے جس کا پہلے کرنا مشکل نظر آ رہا تھا, پھر اسی کام کا کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے کیونکہ وہ کام کرتے کرتے اسے اس کی عادت بن جاتی ہے. تو پھر ایک تواضع, ایک عاجزی اس کا حال بن جاتی ہے. پھر اسے یہ نہیں محسوس ہوتا کہ لوگ کیا کہیں گے کہ یہ کس حال کے اندر ہے, یہ کیا کام کر رہا ہے. پھر کتنا ہی کم درجے کا کام اس سے کروایا جائے, اس کم درجے کے کام کرنے میں بھی اس کے اندر کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی, اسے کوئی شرمندگی محسوس نہیں ہوتی. اور یہی وہ چیز ہے جب انسان کے اندر فنا آتی ہے. تو فرماتے ہیں کہ جب تک کسی کی جوتیاں سیدھی نہیں گئی. میں تو کہتا ہوں کہ آدمی جاہل رہے مگر اس میں تدین ہو. تدین کس کو کہتے ہیں, یعنی کچھ دین کی سمجھ ہو, کچھ دین کا فکر اس کے اندر ہو. چاہے وہ جاہل ہے, ان پڑھ ہے, لیکن دین کی فکر اگر اس کے اندر ہے تو پڑھے لکھے سے زیادہ وہ بہتر ہے. میں تو کہتا ہوں کہ آدمی جاہل رہے مگر اس میں تدین ہو, وہ جاہل اس بد دین عالم سے اچھا ہے جس میں دینداری نہ ہو. اور ایسے ان پڑھ ہونے اور حساب کتاب نہ جاننے پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فخر کیا ہے. آپ نے فرمایا کہ ہم نحن امت امیت لا نقتص لا نقتصب ولا نحتسب, کہ ہم ایک ایسی امت ہیں کہ جو امی ہے. امی کا مطلب یہی ہے کہ ہم بغیر پڑھے لکھے, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لقب ہے وہ نبی امی ہے.
नबी उम्मी किसे कहते हैं? कि ऐसा नबी कि जिसने किसी से ना पढ़ा हो, किसी ने उसको तालीम ना दी हो, अल्लाह की मखलूक में किसी के पास जाके कुछ सीखा ना हो। और बाद सहाबी ऐसे भी हुए कि उनको ये भी मालूम ना था कि 100 कितने होते हैं। सहाबा थे, सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन 100 तक गिनती मालूम नहीं थी कि 100 किसे कहते हैं, ये मालूम नहीं था। मगर उनमें फिर क्या बात थी, सहाबा में क्या बात थी कि जिसकी वजह से उनको फजीलत हासिल थी, गिनती भी नहीं जानते थे लेकिन फजीलत वाले थे। कैसी फजीलत वाले थे कि अल्लाह ने कुरान में उनकी फजीलत को बयान किया, अल्लाह ने कुरान में अपनी रजा की परवाने बयान की कि अल्लाह उनसे राजी, वो अल्लाह से राजी। फिर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तारीफें बयान की कि मेरे सहाबा कौन है ये, फरमाया कि नुजूम हिदायत है, हिदायत के सितारे हैं और इसमें से हर एक हिदायत पर है, तुम इसमें से जिसका भी इख्तदा कर लोगे तुम कामयाब हो जाओगे। आपने फरमाया मेरे तरीके पर चलो, मेरे सहाबा के तरीके पर चलो, खुलाफाए राशिदीन के तरीके पर चलो और उनके तरीके को मजबूती के साथ दाढ़ों से पकड़ लो। तो क्या मतलब, उनके पास बहुत ज्यादा कोई इल्म तो नहीं था? तो वही बात हजरत फरमा रहे हैं कि बाज़े सहाबी तो ऐसे भी हुए कि उनको ये भी मालूम न था कि 100 कितने होते हैं, मगर फिर उनमें क्या बात थी जिसकी वजह से उनको फजीलत हासिल थी। सहाबा की हालत तो ये थी, मगर दरजात की ये हालत थी, यानी एक तरफ तो ये हालत है कि गिनती भी नहीं जानते, एक तरफ ये हालत है यानी बिल्कुल दुनिया के मामलात से ना वाकिफ, और दूसरी तरफ ये हालत है कि अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह उनके बराबर, ना उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह उनके बराबर, ना बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह उनके बराबर, ना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह उनके बराबर। अभी बड़े बड़े अकाबिर हुए, बड़े बड़े औलिया उम्मत में से हुए, लेकिन सहाबा के बराबर नहीं हो सकते, क्योंकि सहाबा का जो दर्जा और मुकाम है वो बड़े से बड़े वली भी हो वो सहाबा के पैरों की खाक के बराबर भी नहीं हो सकता। अब ऐसे करनी कितने बड़े शख्स हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना पाया, लेकिन माँ की खिदमत की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत से महरूम रहे। आपके पास पैगाम भेजा, कई वाकयात आते हैं कि जी मेरी मजबूरी है कि मैं आपकी खिदमत में नहीं आ सकता, मेरी माँ बूढ़ी है। आपने फरमाया कि माँ की खिदमत करो, तो पता चला कि माँ की खिदमत कितना बड़ा शर्फ और सआदत है। आज लोग तो माँ बाप को बोझ समझने लगते हैं, हालांकि ये माँ तो इसके कदमों में अल्लाह ने जन्नत रखी है, जितनी खिदमत कर लो भाई कम है। और फिर अवैस करनी को क्या मुकाम हासिल हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि देखो ये कर्म का रहने वाला है, वो हज पर आएगा, जब वो हज पर आए तो मेरा सलाम पहुंचाना और उम्मत के लिए उनसे दुआ कराना, अपने लिए दुआ कराना। ये दर्जा और मुकाम हासिल हुआ अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह। फिर हजरत उमर रजी अल्लाह उनके जमाने में, हजरत उमर की आदत थी कि हज के जमाने में मक्का मुकमिना में कहते थे भाई यमन वाले कौन हैं, यमन से जो लोग हज कर रहे हैं वो कहाँ हैं। फिर जो यमन से हज करने आते थे उससे कर्ण वाले कौन हैं, तो कर्ण वाले उनको अलग करते थे। फिर उनसे पूछा करते थे कि तुम में कोई इस होलिये का आदमी भी है? एक मर्तबा लोगों ने कहा कि हाँ एक हमारे साथ है। तो आप उसके बारे में क्यों पूछ रहे हैं? कहा कि कहाँ है, कहा कि वो तो कहीं जंगल की तरफ जाकर हमारे ऊंट चरा रहा है। कहा कि मुझे उसी से काम है, यानी वो समझते थे ये तो कोई ऐसे दीवाने से हैं, मजनून से हैं, वो तो सर ऊंट चराने के लिए गए हुए हैं काफले वालों के। कहा कि नहीं उसी को बुलाओ। और जब अवैस करनी को बुलाया तो देखा कि वही है जो निशानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई थी, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम पहुंचाया और फिर अपने लिए और उम्मत के लिए दुआ की दरख्वास्त की, तो उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए कि मेरे लिए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम कहलवाया और मेरे लिए कहा कि जी उम्मत के लिए दुआ करें। तो इस मर्तबे और मुकाम के शख्स अवैस करनी
लेकिन सहाबी के बराबर नहीं हो सकते। बड़े से बड़ा वली लेकिन सहाबी के बराबर वो नहीं हो सकता। तो आखिर बात क्या थी? बात सिर्फ ये थी कि सहाबा को हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत नसीब हुई थी। उस सोहबत ने उन्हें कुंदन बना दिया था, उस सोहबत ने उनके दिलों को ऐसा मुजल्ला और मुजक्का कर दिया था कि वो दिल जिसमें जर्रा बराबर मैल नहीं था, जिसमें दुनिया की चाहत नहीं थी, दुनिया के माल और दौलत की तलब उसके अंदर नहीं थी, इस दर्जे अपने को मिटा चुके थे, फना कर चुके थे कि रात दिन अगर उनको ख्याल होता था तो सिर्फ इसी बात का कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे खुश रहे और अल्लाह हमसे राजी रहे। उनकी जिंदगी के मिशन ये था। और यहां तक उनकी कैफियत थी कि एक सहाबी का वाकया मैंने पहले भी अर्ज किया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आजाद करदा गुलाम हैं, हजरत सौबान रजी अल्लाह अन्हु। एक मरतबा आपकी मजलिस में आए और आकर कहा कि ऐ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बात मुझे आज परेशान कर रही है। पूछा कि वो क्या बात है जो परेशान कर रही है? तो अर्ज किया कि जब हम आपकी महफिल में बैठते हैं, आपके चेहरे अनवर पे नजर पड़ती है, आपकी ज्यारत करते हैं, तो हमारे दिलों को करार आता है, हमारी आंखों को ठंडक मिलती है, इत्मीनान और सुकून हासिल हो जाता है, फिर घर चले जाते हैं, फिर बेचैनी होती है, बेकरारी होती है, फिर आपकी सोबत में आ जाते हैं, फिर आकर ज्यारत कर लेते हैं, फिर दिल की तस्कीन हो जाती है। लेकिन आज एक सवाल मुझे ये परेशान कर रहा है कि मौत तो बरहक है, आपने भी दुनिया में नहीं रहना, हमने भी दुनिया में नहीं रहना, आपने भी जाना है, हमने भी जाना है, लेकिन आप जो जाएंगे तो आप तो अंबिया के आला दर्जात में होंगे, तो ये बात मुझे आज परेशान कर रही है कि फिर वहां पर आपकी ज्यारत कैसे होगी, वहां पर आपकी मुलाकात कैसे होगी। यानी सहाबा को अगर फिक्र है तो इस बात का फिक्र है कि जन्नत में जाकर आपकी ज्यारत और मुलाकात कैसे होगी। आप अंदाजा लगाइए, ये उनका इश्क और मोहब्बत है और ये उनकी वारफ्तगी है। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुकूत किया, इख्तियार किया, खामोशी इख्तियार की। तो अल्लाह की तरफ से कुरान पाक की आयत नाजिल हुई। हजरत जिब्राइल अमीन कुरान पाक की आयत लेकर नाजिल हुए, वमन युतिअल्लाह वर रसूल फऊलाइका अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन। लेकिन पहली बात क्या बयान फरमाई? वमन युतिअल्लाह वर रसूल, के जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत है, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत। फिर इसका नतीजा क्या होगा? कि वो अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदों में से होगा। फऊलाइका अनअम अल्लाहु अलैहिम, कि जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, इनाम याफ्ता बंदे, फिर ये उनमें से होगा जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करने वाला है। और वो किन के साथ होगा? मिन नबीहीन व सिद्दीकीन व शुहदाई व सालिहीन, वो अंबिया के साथ होगा, वो सिद्दीकीन के साथ होगा, वो शुहदा के साथ होगा, वो सालिहीन के साथ होगा। लेकिन शर्त यह है कि अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करने वाला। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबी को बुलाया और उन्हें कुरान पाक की आयत सुनाई, बशारत सुनाई, कि अल्लाह ने ये बशारत दे दी कि तुम्हें अगर अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है तो फिर तुम्हारा हशर भी अल्लाह और उसके रसूल के साथ होगा और जन्नत में उनकी माइयत तुम्हें नसीब होगी। इसी तरह से एक सहाबी आए, उन्होंने सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत कब आएगी? आपने फरमाया कि भाई क़यामत के बारे में सवाल तो कर रहा है, लेकिन ये तो बताया कि तूने क़यामत की तैयारी क्या की है। कहने लगे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास भी बहुत ज्यादा आमाल का जखीरा तो नहीं है, लेकिन एक बात है कि मुझे अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है, अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है, अल्लाह ये मोहब्बत हमें भी अता फरमा दे, उसका वो जर्रा हमें अता फरमा दे, वल्ला हमारा काम बन जाए। तो आपने फरमाया अल मरउ मा मन अहब्ब, कि जो जिसके साथ मोहब्बत रखेगा वो उसी के साथ होगा। तो हजरत अनस रजी अल्लाह तआला कहते हैं कि जब आपने ये बात इरशाद फरमाई
तो सहाबा को ईमान लाने के बाद सबसे ज्यादा जो खुशी हुई वो इस बात से हुई क्योंकि सहाबा की मोहब्बत का मरकज और महवर अगर कोई जात थी, कोई मंबा था, वो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक्दस थी। वहां तो किसी गैर की मोहब्बत का सवाल ही नहीं था। तो सहाबा इतने खुश हुए कि उन्हें सच्ची मोहब्बत की अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। इसी तरह मुझे वाकया याद आया कि हमारे अकाबिर में हजरत मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोई रहमतुल्लाह अलैह, तो किसी ने उनसे पूछा कि अगर अल्लाह आपसे ये कहे कि भाई मांग क्या मांगता है, क्या मांगता है, क्योंकि एक सहाबी का वाकया आता है ना, उस तहज्जुद के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करते थे, वजू का पानी ले आए, संजय की तैयारी करा दी, वजू करा दिया, तो तहज्जुद के वक्त खिदमत करते थे। तो एक मरतबा आपने फरमाया कि भाई मांग क्या मांगता है। अब अंदाजा लगाइए कि आप फरमा रहे मांग क्या मांगता है, अब जाहिर है कि जो मांगेगा मिलेगा, क्योंकि मांग किससे रहा है। लेकिन सहाबा का फहम इतना नूरानी था और उनके दिल ऐसे मुजल्ला और मुजक्का थे कि जिसमें दुनिया की किसी चीज की तलब नहीं थी, कि आज अगर हमसे कहा जाए कि मांग क्या मांगता है तो दुनिया की वो चीज मांगेंगे। लेकिन वहां सहाबी ने क्या मांगा, कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में आपका साथ चाहता हूं, जन्नत में आपका साथ चाहता हूं। आपने फरमाया कि भाई अगर जन्नत में मेरा साथ चाहते हो तो फिर कसरत सुजूद से मेरी मदद करो, यानी तुम नमाजें ज्यादा पढ़ो, जब तुम नमाजें ज्यादा पढ़ोगे, नेक अमल ज्यादा करोगे, तो मैं अल्लाह के दरबार में तुम्हारी सिफारिश करूंगा और फिर अल्लाह जन्नत में तुम्हें मेरा साथ नसीब कर देगा। तो सहाबा की मोहब्बत का ये आलम था। तो किसी ने हजरत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह से ये कहा कि अगर अल्लाह आपसे ये कहे कि मांग क्या मांगता है तो आप क्या मांगेंगे, तो कहा कि मैं तो अल्लाह से यही अर्ज करूंगा कि या अल्लाह, सहाबा को जो मोहब्बत थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या अल्लाह उस मोहब्बत का कोई जर्रा मुझे भी अता फरमा दे, उस मोहब्बत का कोई जर्रा मुझे भी अता फरमा दे, वल्ला काम बन जाए। वो ऐसी मोहब्बत थी कि जिस मोहब्बत की मिसाल दुनिया के अंदर नहीं मिलती, कि जो सहाबा को मोहब्बत थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो फरमाते हैं कि बात सिर्फ ये थी कि सहाबा को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत नसीब हुई थी और इस सोहबत से उनका दीन ईमान खालिस और कामिल हो गया था, खालिस और कामिल। और दोनों चीजें बड़ी अहम है कि कोई चीज किसी मिकदार के अंदर हो लेकिन वो खालिस ना हो तो जाहिर बेकार है। यानी सहाबी का जिस दर्जे का ईमान है और खालिस ईमान है, यानी इखलास उसके अंदर भरा हुआ है। और कैसा इखलास भरा हुआ है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा सहाबी एक मुद जौ, एक मुट्ठी भर जौ अल्लाह के रास्ते में खैरात करे और गैर सहाबी ओहद पहाड़ के बराबर सोना अल्लाह के रास्ते में खैरात करे। तो वो सहाबी का एक मुट्ठी भर जौ खैरात करना वो गैर सहाबी के ओहद पहाड़ के सोने से बढ़कर है। आखिर किस चीज ने मुमताज किया, किस चीज ने उनके अजर व सवाब को बढ़ाया, उनके इखलास ने, उनके खलूस ने। क्योंकि जो सहाबी का खलूस है वो गैर सहाबी में नहीं हो सकता। तो फरमा रहे हैं कि सहाबा को क्या चीज हासिल थी उस सोहबत से कि उनका दीन, उनका ईमान खालिस और कामिल हो गया था, इस दर्जे कामिल हो गया था कि ऐसा किसी का कामिल हो नहीं सकता। बस असल चीज यह है कि अगर आदमी पढ़ा हुआ हो मगर इस दौलत से महरूम हो, इस दौलत से कि उसका दीन ईमान खालिस भी हो और कामिल भी हो, या कितना ही पढ़ा लिखा आदमी है लेकिन अगर इस दौलत से वो महरूम है तो भाई फिर उसे कुछ भी हासिल नहीं है, कुछ भी हासिल नहीं है। और अगर कोई बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा तो नहीं है मगर उसे ये दौलत हासिल है, उसके अंदर इखलास भी है और उसके अंदर ईमान कामिल दर्जे का मौजूद है, अल्लाह का खौफ और खशियत उसके अंदर मौजूद है, तक्वा उसके अंदर आला दर्जे का है, सब्र भी है, शुक्र भी है, कनाअत भी है, रजा भी है, ये सारी अच्छे अखलाक उसके अंदर है,
और साथ साथ तकब्बुर से भी बचा हुआ है, उजुब से भी बचा हुआ है, हसद बुग कीने से भी बचा हुआ है। क्योंकि सहाबा के दिल ऐसे ही मुजल्ला और मुजक्का थे कि जिसके अंदर बुरे अखलाक नाम की कोई चीज मौजूद नहीं थी, इतने दिल मुजल्ला और मुजक्का थे, इतना ईसार उनका था कि हमेशा अपनी जात पर दूसरों को तरजीह देते थे, अपने आप को पीछे हटा लेते थे, दूसरों को आगे बढ़ा देते थे। तो अगर आदमी बगैर पढ़ा लिखा है, ज्यादा तालीम याफ्ता नहीं है, लेकिन अगर ईमान कामिल है और उसके अंदर दीन खालिस है, तो ये शख्स अल्लाह का वली है, अल्लाह का दोस्त है। और फरमाते हैं कि ये दौलत जो हासिल होती है, ये किसी अल्लाह वाले की जूतियां सीधी ना की हो तो उसे ये दौलत हासिल नहीं होती, जब तक कि अपने को पामाल ना करें। क्योंकि नुकसान कहां पर होता है? नुकसान इंसान की अना से होता है, मैं से होता है। कि जब ये मैं आती है ना, ये बड़ाई, ये बड़ा फन, बस वही इंसान अल्लाह की नजरों में गिर जाता है। और अगर उसके अंदर आजिजी है, तवाज़ो है, तो अल्लाह की नजर में मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम होता चला जाता है। और अल्लाह वालों के यहां जिस चीज पर सबसे ज्यादा मेहनत की जाती है, इसी पर की जाती है कि इसकी अना अंदर से निकल जाए, ये मैं अंदर से चली जाए, ये अना फना हो जाए। और इसी अना को निकालने के लिए बड़े बड़े मुजाहिदे किए जाते हैं और ऐसे ऐसे काम कराए जाते हैं कि जिसके अंदर नफ्स को जिल्लत महसूस हो, क्योंकि नफ्स नहीं चाहता कि जिल्लत वाला कोई काम करे। तो वो जिल्लत वाले काम करने से जब उसमें तजल्लुल और आजिजी पैदा होती है, जैसे एक नवाब साहब हजरत थानवी रहमतुल्लाह से बैत होने के लिए आए और किसी दूसरे शहर में थे, हजरत सफर पर कहीं गए हुए थे, तो बैत की दरख्वास्त की, हजरत ने कहा भाई आ जाना, बैत कर लेंगे। तो जब बैत होने के लिए आए तो ईशान के साथ आए कि एक मुलाजिम के सर पर मिठाई का टोकरा रखाया हुआ और बैत होने के लिए आ रहे हैं, और आकर कहा कि हजरत मुझे बैत कर ले। हजरत देखकर समझ गए कि ये बैत होने आया है। तो बैत के माना, तो बैत बैत जो है ना, बैत है, बैत बैत के माने बिकना है। तो ये अपना सौदा भी करने आया है, अपने आप को बेचने भी आया है, और इस शान के साथ आया है कि मुलाजिम के सर पर मिठाई का टोकरा भी है। तो लगता है कि तकब्बुर का मर्ज इसके अंदर है। कहा कि नवाब साहब बैठ जाइए, मिठाई का टोकरा भी रख दीजिए, जब फारिग होता हूं तो फिर आपको बैत करता हूं, अभी तो मैं काम में मसरूफ हूं। बैठ गए, मुलाजिम को फारिग कर दिया, भेज दिया, हजरत अपने काम में मशगूल हो गए। तो फिर हजरत ने फरमाया कि भाई नवाब साहब, मुझे किसी और मकान पे जाना है और यहां तो मुझे फुर्सत मिली नहीं। अब यह है कि फला जगह जाऊंगा तो वहां आपको बैत करूंगा, मेरे साथ चलिए, और ये जरा मिठाई का टोकरा भी उठा लीजिए। अब कहां तो इस शान के साथ आए थे कि मुलाजिम के सर पर मिठाई का टोकरा था, अब वो नवाब साहब मिठाई का टोकरा साथ साथ लिए चल रहे। दूसरे मकान पर गए, वहां जाकर भी हजरत ने यही कहा कि भाई यहां भी फुर्सत नहीं मिली, अब किसी और मकान पर जाना है। तो खरस कई मरतबा ऐसा हुआ और हजरत दानिश्ता उन्हें बाजारों से लेकर गुजरे ताकि लोग देख रहे हैं कि भाई नवाब साहब मिठाई का टोकरा साथ साथ दिए जा रहे। फिर एक मकान पर जाकर हजरत ने फरमाया कि नवाब साहब, आप सोचते होंगे कि मैंने ऐसे क्यों किया, लेकिन फरमाया कि वो बरसों का वो मर्ज जो बरसों के मुजाहिदे से ना निकलता, बरसों के मुजाहिदे से ना निकलता, इस थोड़ी देर की जिल्लत से निकल गया। थोड़ी सी देर की जिल्लत तो हुई, नफ्स को गवारा तो नहीं होता कि इतना बड़ा आदमी हो, जिसको शहर जानता हो, जिसके आगे पीछे मुलाजिम हो, तो खुद मिठाई का टोकरा साथ साथ दिए चल रहा है। लेकिन कहा कि थोड़ी सी मुजाहिदे से, थोड़ी सी तजल्लुद से वो मर्द तुम्हारे अंदर से निकल गया। तो अल्लाह वालों की जूतियां सीधी किए बगैर, उनके पास जाए बगैर, ये दौलत इंसान को हासिल नहीं होती, और जब तक ये अना उसके अंदर है उस वक्त तक ये दौलत हासिल भी नहीं होती। अल्लाह की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। तो आप अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आखिरतु लिल मुत्तकीन والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى
آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما، يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما، رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما، یا اللہ نیک صحبتوں کا اہتمام کرنے والا بنا، یا اللہ اچھے اخلاق کا ہمیں حامل بنا، یا اللہ عار سے، استکبار سے، عجب سے، خود پسندی سے، حسد بغض کینے سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے سینے کو بے کینہ فرما، دلوں سے حسد بغض عداوت کو نکال دے، نفرت کو نکال دے، یا اللہ دلوں میں نرمی، عاجزی، زاری پیدا فرما، تذلل یا اللہ ہمیں عطا فرما، خلق خدا سے محبت کرنے والا بنا، نرم برتاؤ کرنے والا بنا، خلق خدا سے درگزر کرنے والا بنا، ناگواریوں پر صبر کرنے والا بنا، نعمتوں پر شکر کرنے والا بنا، یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو یا اللہ غیب پورا فرما، سب کی حاجات کو پورا فرما، پریشانیوں کو دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ سب کے علم میں، عمل میں، رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما، یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو خطا فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ ہر امید کو تیری ذات سے وابستہ کرنے والا بنا، یا اللہ ایمان کی ترقی، اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی معذوری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا، یا اللہ ہر قسمی دہشت گردیوں سے، فرقہ واریت سے، مذہبی منافرت سے یا اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، یا اللہ اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما، یا اللہ تا قیام قیامت اس ملک کو قائم اور دائم فرما، اس میں معاشی، معاشرتی، اخلاقی اور سیاسی استحکام عطا فرما، یا اللہ مہنگائی کے، گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے برم کو یا اللہ قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، عزت آبرو والی زندگی عطا فرما، ستاری والی زندگی عطا فرما، یا اللہ اپنی تائید اور نصرت کو شامل حال فرما، یا اللہ بے یار و مددگار نہ فرما، سب کے گھروں میں خوشیاں، راحتیں، نعمتیں، برکتیں عطا فرما، ہر قلت سے، دقت سے، ابتلا سے، آزمائش سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ ہم کمزور ہیں، ضعیف ہیں، یا اللہ کسی امتحان اور آزمائش کے قابل نہیں، یا اللہ جو نعمتیں بھی عطا فرمائی ہم کی حفاظت فرما، یا اللہ بلا آزمائش کے نعمتیں عطا فرما، یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا، یا اللہ اولاد کو آزمائش نہ بنا، امتحان نہ بنا، تربیت کا از غیب انتظام فرما،
औलाद का मुस्तकबिल या अल्लाह ताबनाक बना, वालिदैन को औलाद की खुशियाँ देखना नसीब फरमा। या अल्लाह जो बे औलाद है नेक सवाले औलाद अता फरमा। या अल्लाह जो औलाद नरीना चाहते हैं नेक सवाले बेटे अता फरमा। या अल्लाह जो बच्चे बच्चियाँ बे निकाहे बैठे हैं, या अल्लाह उनके लिए निबाह वाले जोड़ के रिश्ते अता फरमा। तमाम वालिदैन को या अल्लाह इस फरीजे से सुबुकदोश फरमा। वालिदैन की आँखों को ठंडक और राहत अता फरमा। या अल्लाह हमारी इस मस्जिद की तौसीओ तामीर के मरहले को आसान फरमा। या अल्लाह दारुल कुरान का क़याम आसान फरमा। या अल्लाह इसे मरकज़ हिदायत बना, यहाँ से दीन के कुरान के फैज़ान को सारे आलम में जारी और सारी फरमा। या अल्लाह इसके मगरबी समत के मकानात का हुसूल भी आसान फरमा। इसकी हर ज़रूरत को या अल्लाह गैब पूरा फरमा। अदायगी का गैब से इंतज़ाम फरमा। अपने मुखलिस बंदों के कुलूब को या अल्लाह मुतवज्जे फरमा। या अल्लाह जो भी इसके मुआविनीन हैं खादिमीन हैं, या अल्लाह तआवुन करने वाले खिदमत करने वाले, या अल्लाह उन्हें दुनिया आखरत में इसकी जजा अता फरमा। उनकी नस्लों को भी शादो आबाद फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन صلى الله عليه وسلم ما هو اهل وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين برحمة.